हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बिरबिल्ड हाउसिंग में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप स्लैब बना रहे हैं, जब भी अपना मकान बनता है और उसमें आप स्लैब बना रहे हैं तो हमें सबसे ज़्यादा एक जगह समस्या आती है कि नीचे से हमारा बीम दिखता है, वो भी हॉल में। तो नीचे से नहीं दिखे इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, किस तरह से हम बीम दे सकते हैं और कौन सी बीम का यूज़ होता है, किस तरह से होगा, ये सारे हम आज के वीडियो में कवर करेंगे। सीधा हम वीडियो में चलेंगे। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। हम बात करते हैं बीम की। जब अगर मान लीजिए आप बड़ा साइज का हॉल बनाते हैं तो सबसे ज़्यादा आपको दिक्कत आती है कि मान लीजिए हमें साइज़ ज़्यादा देना है, बीच में से क्रैक्स ना आए या सीपेज ना आए या फिर जो हमारी स्लैब है वो ख़राब ना हो। इसकी वजह से हम बीच में बीम देते हैं और मैक्सिमम तौर पर और 99% लोग अवॉइड करते हैं कि हम नीचे से जो दिखती है हमारा 9-12, 9-9 इसका साइज़ ना दें। इसके लिए हम यूज़ करते हैं वहाँ पर हिडन बीम या फिर कंसील्ड बीम, उसको आप कह सकते हैं। कंसील्ड बीम या हिडन बीम हम इसे देते हैं कुछ इस तरीके से, और इसको सिर्फ बीम जैसा है वैसे ही ये लोड लेता है, इसमें बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। और ये जो हम देते हैं इसकी जो डेप्थ है यानी कि जो गहराई होती है, इससे हमेशा जो हम इसकी चौड़ाई देते हैं वो ज़्यादा देते हैं। लंबाई तो आपके स्पान के हिसाब से ही रहेगी, लेकिन इसकी जो डेप्थ यानी गहराई है, गहराई से ज़्यादा आपको, ये मैं इस कारण फिर से नोटिस करवा रहा हूँ कि गहराई से हमेशा आपको ज़्यादा देना है चौड़ाई, जिससे ये सही हो। अब इसमें आप 12 mm के 16 mm के आप रेनफोर्समेंट यूज़ कर सकते हैं। आपका स्पान कितना बड़ा है, हॉल कितना बड़ा है, आप 12x14 से स्टार्ट करते हैं। 12x14, 14x16, 16x18 या 16x16, इसमें आप ये यूज़ कर सकते हैं। और ये कुछ इस तरीके से होती है कंसील्ड बीम कि आपकी पूरी नीचे से बिल्कुल दिखाई नहीं देगी जब तक आप स्ट्रक्चर का डिज़ाइन ना देखें या फिर आप इंजीनियर की ड्राइंग ना देखें, आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन ये बिल्कुल आपकी स्लैब में फिक्स रहेगी और स्लैब के अंदर ही दबी रहेगी। आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कहीं और यूज़ करना है या आपके पास और कोई सजेशन हो तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो कैसा लगा ये भी हमें बताएं, और अगर आप कहीं यूज़ कर सकते हैं या फिर करते होंगे अभी और आपके पास कोई ऐसा सजेशन होगा तो वो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अब तक के लिए थैंक यू।